अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैर आफियत से होंगे। विलेज फार्मिंग पीके में खुशामदीद। आज बहुत अरसे बाद वीडियो अपलोड कर रहा हूँ अपने चैनल पे। आज की वीडियो है जी बकरा फार्मिंग के बकरा फार्मिंग पाकिस्तान में किस लेवल पर की जा रही है। पाकिस्तान हो या पंजाब पाकिस्तान के चारों सूबों में किस तरह से फार्मिंग जो है वो बकरा फार्मिंग की जा रही है। इनकी खुराक, इनकी अफजाइश, इनकी नस्लें कौन कौन सी हैं पाकिस्तान में। और फ़िलहाल हमारा जो टॉपिक है वो है जी बकरा फार्मिंग पाकिस्तान में किस लेवल पे की जा रही है। ये मेरा घर का शौक़ है जी। और इसको कब मैंने शुरू किया, मेरे पास कौन सी नस्ल के जानवर हैं, इनकी फ़ीड में इनको क्या खिला रहा हूँ, इनको सब्ज़ चारा या इनका जो बंडा वगैरह चल रहा है वो कौन कौन सा है, इनको कितनी देर हो गई है मेरे पास आए हुओं को, मैंने ये कितनी जगह है जहाँ पे ये टोटल जानवर हैं, कितनी तादाद में जानवर हैं, इन सब की इंशाल्लाह वीडियो बहुत जल्द मैं अपने चैनल पे अपलोड करूँगा। तो आप लोग जो पुराने व्यूवर्स हैं, देखने वाले हैं, उनको तो वो तो जानते हैं कि मैं मुख्तलिफ़ वक़्त में जो है वो वीडियोज़ अपलोड करता रहता हूँ। इस दफ़ा इंशाल्लाह नया टॉपिक लेके आए हैं जी बकरा फार्मिंग। पाकिस्तान में एक बहुत तेज़ी से जो ये कारोबार लोग इस कारोबार की तरफ आ रहे हैं और इस कारोबार से अच्छा जो अपना वो रोज़ी कमा रहे हैं। ये देखें जी मेरे पास ये जानवर हैं, ये बकरियां हैं इस साइड पे और ये बकरे खड़े हुए हैं। इंशाल्लाह ताला इनकी मुकम्मल वीडियो, इनकी मुकम्मल तफसीलात आपको बताएंगे। जैसे कि ये देखें इनके लिए रहने का इंतज़ाम क्या किया गया है, ये किस जगह पे मैंने रखे हुए हैं और एक जानवर का पर डे का कितना ख़र्चा आ रहा है। तो इंशाल्लाह ताला जी इनकी एक पूरी सीरियल इनकी गोट फार्मिंग से रिलेटेड इंशाल्लाह मैं अपने चैनल पे अपलोड करूँगा। आप दोस्तों से दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो बर वक्त आपको मिल सके। और इंशाल्लाह ताला आपसे मुकम्मल इस चीज़ की मैं डिटेल जो है वो शेयर करूँगा कि ये मेरे पास आए हुए जानवरों को कितनी देर हो गई है, इनको मैं कौन सी फ़ीड खिला रहा हूँ। होममेड इनका वंडा है जी जो मैं इनको खिला रहा हूँ, उसका फार्मूला इंशाल्लाह मैं आपसे शेयर करूँगा कि उसका मुझे क्या रिज़ल्ट मिल रहा है और एक महीने में कितना जो है वो एक जानवर अपना वज़न गेन कर रहा है। और इसके अलावा कि ये मैंने पर पुट्ठे के हिसाब से कितने का ख़रीदा था, कितने का ये जानवर घर पहुँच के जो है वो हमें पड़ा है, और इसके बाद इनकी इस वक्त इनका जो वेट है वो कितना, और जब लिया था तो तब इनका वेट कितना था। इंशाल्लाह ताला एक एक चीज़ गोट फार्मिंग से रिलेटेड आपसे इंशाल्लाह शेयर की जाएगी। आप लोगों के जो भी सवालों जवाब होंगे वो इंशाल्लाह ताला आप अपने कमेंट्स जो हैं वो कमेंट्स बॉक्स में छोड़ दें। आपके हर सवाल का इंशाल्लाह जवाब आपको वो दिया जाएगा, रिप्लाई किया जाएगा। ये देखें जी ये इस तरह से मिक्स नस्ल के मक्खी चीने और ये देखें माशाल्लाह। और इसमें इंशाल्लाह आपको ये भी मैं बताऊंगा व्यूवर्स सॉरी कि आपको इंशाल्लाह ये भी बताऊंगा कि इनमें जो जानवर हैं वो टॉप क्वालिटी के अच्छे जो जानवर हैं वो कौन से हैं, और बाकी जो 2 दांत हैं या 4 दांत हो गए हैं उनमें उनकी क्या इस वक्त उनका वेट कितना है और उनकी हाइट और लेंथ वगैरह कितनी है। और इंशाल्लाह जो जानवर ये इस तरह के जानवर जैसे माशाल्लाह देखें खूबसूरती के हिसाब से देखें प्योर मक्खी चीने में, और कितना खूबसूरत जानवर है। और इस तरह के जो जानवर हैं इनकी ये कितने दांत हैं और इनकी इसकी हाइट और लेंथ कितनी है, जो कि 2 दांत वाले बकरे हैं या 4 दांत वाले बकरों की निस्बत ये अभी जवान है या नहीं है, क्या इसके 2 दांत हैं, और इनमें से कौन से जानवर हैं वो इंशाल्लाह मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। और आप ये देख सकते हैं कि ये बकरियों के लिए एक छोटा सा सेटअप बनाया गया है। बारिश की वजह से इनको यहाँ पे रखा गया है, वरना ये बकरियां जो है इस बाड़े से अलग वो दूसरी साइड पे होती हैं। ये सिर्फ़ एक खुली के बीच में पार्टीशन की गई है जो बकरियों को इस साइड पे कर दिया गया और बकरों को इस साइड पे किया गया है। इससे जो है वो बकरियां अभी साइड पे इनसे रहती हैं, बकरे फिर इनको मारते नहीं हैं, वरना बकरे जो है ना वो फिर इनको तंग करते रहते हैं, मारते भी हैं, क्योंकि ये बकरियां अभी जो हैं अभी ये पट्ठे हैं
जो है ना ये बकरियां अभी बड़ी नहीं है, एडल्ट एनिमल्स नहीं है ये। इनको अभी जो है इसी अलग रखा गया है इनको इनसे, कि ताकि ये इनको तंग ना करें और अपनी ये खुराक वगैरह पूरी खाएं। और अब इंशाल्लाह इनका वेट है, जैसे इनका बॉडी वेट पूरा होगा तो इंशाल्लाह ताला ये जो हमारा एनिमल है, ये वाला ब्रीडर है, इंशाल्लाह इससे फिर इसको जो है ना इनको क्रॉस करवाया जाएगा। और फिर इंशाल्लाह ये देखें वो बकरियां खड़ी हुई हैं और ये बकरा खड़ा हुआ है, तो फिर इंशाल्लाह इसकी जो है ना इसकी इस बकरे की ब्रीड आगे से फिर इंशाल्लाह लेंगे। और ये देखें जी। और इसके अलावा व्यूअर्स ये कि जो PPR, ET और इनकी ये जो बीमारियां आई हैं, इन्होंने कितना अटैक किया है पूरे पाकिस्तान में, किन जगहों पे जो ज़्यादा इनका, किस शहरों में इनका इस बीमारी का ज़्यादा अटैक हुआ है और लोगों के जानवर कितनी तादाद में ज़ाया हुए हैं। बहुत सारे इस दफ़ा 2000 कुर्बानी 2026 जो आ रही है, इसमें बहुत सारे लोग हैं बेचारे जिन्होंने काम किया था, लेकिन उनका नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ है PPR और ET की वजह से। तो इनका जो वैक्सीन शेड्यूल है वो भी इंशाल्लाह मैं आपसे शेयर करूंगा, क्योंकि ये फ्रेंड्स ये जितने जानवर आप देख रहे हैं ना, ये मेरे अपने घर के नहीं हैं, ये सब मंडियों से परचेज़ हैं। ये वाला जानवर भी आप देख लें कि इसकी क्या कंडीशन है। ये जानवर मेरे पास आके ये PPR का जो है वो शिकार हो गया है। और इसके अलावा फिर ये, और इसने फिर ये दूसरे जानवरों को, ये जो है ये वहाँ से आया था, मंडी से इन्फेक्टेड था जानवर जब आया था, तो बस इसने फिर आके जो है ना वो दूसरे जानवरों को भी आगे से काफ़ी इसने डिस्टर्ब किया है। दूसरे जानवर भी जो है ना वो उससे इन्फेक्ट हुए हैं। तो अब लेकिन अल्लाह का शुक्र है, आगे से काफ़ी जो है ना वो बेहतरी है। इनकी जो है प्रॉपर इनकी वैक्सीन फिर इनको लगाई गई है, इनकी जो इंजेक्शंस वगैरह इनको लगे हैं और फ्लैजल की इनके ड्रिपें वगैरह लगी हैं। तो वो इंशाल्लाह आपसे मैं मुकम्मल इनकी वीडियोस शेयर करूँगा, हर एक डिटेल जो है वो आपसे मैं इनकी शेयर करूँगा। तो आप लोगों से दरख्वास्त है कि चैनल के साथ जुड़े रहिए। अपनी जो भी आपके सवाल हों या अपने जो प्यारे प्यारे कमेंट्स हैं वो अपने कमेंट बॉक्स में आप करें, और हौसला अफजाई के लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और जो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके और आप जो है वो वीडियो देख सकें। ये देखें माशाल्लाह ये वाला जानवर, और ये वाला भी देखें माशाल्लाह। इंशाल्लाह आपको एक एक जानवर का जो है वो शौक़ करवाऊँगा अपने चैनल पर, और एक एक जानवर की, ये जितने जानवर खड़े हैं हर एक जानवर के ऊपर अलग अलग वीडियो बनाई जाएगी, और उसकी टोटल उसका जो है ना वो इंशाल्लाह उसका बायोडाटा आपसे मैं शेयर करूँगा कि कौन सा जानवर कितने वेट में मैंने लिया था और कितने वेट में इस वक्त खड़ा हुआ है, इनकी खुराक क्या है, ये दिन में इनको क्या, सुबह शाम इनकी रूटीन क्या है, इनके वनडे की इनको क्या खिलाया जा रहा है। ये जैसे कि आप देख सकते हैं, ये जो पुराने मेरे व्यूवर्स हैं वो जानते हैं कि जो मेरा घर में मुर्गियों का शौक़ था, वो उनका पुराना जो है वो खुदा नज़र आ रहा है, लेकिन अब तो वो तो ख़त्म कर दी हैं मुर्गियाँ। तो अब ये बकरियाँ और गोट फार्मिंग की तरफ अब आ गए हैं जी। इंशाल्लाह ताला इनका सेटअप और कहीं लेके जाएंगे खुली जगह पे, फिर जहाँ पे ये बकरियाँ और बकरे इंशाल्लाह ज़्यादा उसमें रखे जाएंगे, और मुर्गियों का शौक़ भी इंशाल्लाह साथ किया जाएगा। दुआओं में याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, और अब इंशाल्लाह जो है वो वीडियो रोज़ाना बेसिस पे आपको इंशाल्लाह मिला करेगी, और इनके हर एक वनडे की, इनकी वैक्सीन की, इनके वज़न, इनकी खुराक, इनका जो जहाँ पे मैंने रखे हुए हैं वो कौन सी जगह है, हर इंशाल्लाह मैं डिटेल आपसे शेयर करूँगा। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में।